तो भाई यार ये मौसम चक्कर उस्ताद गॉड भाई, बारिश हो रही है अभी भी हल्की फुल्की। खिड़की खोलूंगा, एसी चल रहा है यार, एसी वाले बंदे यार। अब लोगों से थोड़ी देर में मिलता हूँ, नाश्ता वगैरह करके, भूख बड़ी लग रही है। वो दूंगा मेरा ड्राइंग सेटअप, तो मैं आप लोगों से मिलता हूँ थोड़ी देर में। अल्लाह हाफिज। और कैसे आप सब भी? तो भाई कल थे इतने बादल, इतने बादल, इतने बादल, इतने बादल, हल्की हल्की बूंदाबांदी भी हुई थी, तो इस वजह से एसी भी चला लिया मैंने अब तो, और कल की छुट्टी हो गई अभी, क्योंकि इतनी तेज़ बारिश हो रही है ना भाई। ये कराची का गुलशन का ये भाई, ये नहीं है भाई, फातिमा इस तरफ है, ये तो गुलशन की तरफ हो रही है इतनी तेज़। अभी अभी तो बहुत तेज़ हो रही थी, अभी हल्की हल्की हो गई, स्कूल की छुट्टी भी हो गई। अभी उठाऊँ, ब्रश करने गया था, मुँह धो के आया हूँ, ब्रश करके आया हूँ। नाश्ते में तो बढ़िया, नो रिएक्शन। अरे यूनिफॉर्म वही पड़ा हुआ है अभी भी। तबीयत खराब हो गई। अब लोगों को बाहर का मौसम दिखाते हैं। तो भाई यार ये मौसम चक्कर उस्ताद गॉड भाई, बारिश हो रही है अभी भी हल्की फुल्की। खिड़की खोलूंगा, एसी चल रहा है यार, एसी वाले बंदे यार। अब लोगों से थोड़ी देर में मिलता हूँ, नाश्ता वगैरह करके, भूख बड़ी लग रही है। वो दूंगा मेरा ड्राइंग सेटअप, तो मैं आप लोगों से मिलता हूँ थोड़ी देर में। अल्लाह हाफिज। तो भाई आप लोगों को भाई बड़ा मज़े आ रहे होंगे आप लोग, तो भाई मेरे तो मज़े नहीं आ रहे, क्योंकि मुझे मच्छर बड़ा काट रहा है हमारा साला। टूटा हुआ सीधा कर दे। अब मच्छर होगी तो ऐसी की तैसी कमरे से बाहर चले, एसी चल रहा है तो। बिल्कुल चुप हो जाते हैं, चुपचाप आप लोगों को बाहर का मौसम दिखाता हूँ। अभी सुबह के 10 बज रहे हैं भाई साहब, तो बाहर का मौसम देखो, अभी भी हमें पानी भरा हुआ है, होगी शायद बारिश, लग तो रही है बारिश होगी। कहाँ ड्रिल हो रही है, तो पहले लोग तो चले। अपने आया अपने आया अपने रेश अपने। मुझे हाल दिखाते हैं, चेक करो भाई। ये मेरी साइकिल के सूपे हाल पंचर हो चुकी है भाईजान। तो पहला पंचर, पहला 3 पंचर पहले लग चुके हैं, बाकी एक और पंचर पहले था। और ये लोग अपना रेस्ट कर रहे हैं। हाँ भाई रेस्ट करो, तुम भी रेस्ट करो, तुम भी रेस्ट करो, तुम भी रेस्ट करो। पिछली बार तो भाई साहब हालत ही ख़राब हो गई, तो यार इस ब्लॉग में नहीं करते हैं। चलो शैट रुका ऐसे एंडिंग में मज़ा नहीं आता, मैं एंडिंग अपनी वाली करनी पड़ेगी।
इस एंडिंग में मज़ा तो नहीं आया ना, तो दूसरा एंडिंग में चलते हैं। तो चलो भाई, और मैं क्लिप डाल रहा हूँ, आप लोग को देखना उसके अंदर क्या है। जोनाथन की एंटी भी है इसके अंदर।